So let's continue our prelims special classes for the judicial services coming exams, and in that regard we have reached to section 4. Section 4 of what? Section 4 of the specific relief act, and this section again is very, very important for your prelims exam. Very, very important. What I'm saying, very, very important for a prelims exam, and accordingly you should study it. Now before going to the BEREC language, I should interact with you first. Dekhiye kya hai, प्रीलिम्स क्वालिफाई करना अपने आप में एक आर्ट है. इट इज नॉट ओनली द टेस्ट ऑफ योर नॉलेज, इट इज द टेस्ट ऑफ सो मेनी स्किल्स. हाउ डू यू अंडरस्टैंड द क्वेश्चन, हाउ डू यू रीड दैट क्वेश्चन, हाउ प्रिसाइसली यू रीड दैट क्वेश्चन, एंड हाउ डू यू डिफ्रेंशिएट बिटवीन द ऑप्शन ए बी सी डी. इन गिवन फोर ऑप्शन में से किस तरीके से आप डिस्टिंग्विश करते हैं, क्योंकि समटाइम्स ऑप्शन आर वेरी क्लोज. तो इट इज नॉट ओनली द डायरेक्ट यू कैन से दी टेस्ट ऑफ योर नॉलेज. आपको एनालिटिकल पावर आपकी चेक होगी इसमें, आपकी रीडिंग पावर चेक होगी, आपकी रीडिंग स्पीड चेक होगी, आपकी ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग चेक होगी. एक लेवल फील्ड देखा जाएगा कि येस यू हैव दैट काइंड ऑफ इंटेलिजेंस एंड नॉलेज दैट यू शुड बी गिवन चांस टू अपियर इन द मेन्स. सो दोज हु आर जस्ट बिलीविंग ऑन द हार्ड वर्क कि हम बहुत मेहनत करके प्रीलिम्स क्वालिफाई कर लेंगे, उनको एक बार अपनी थॉट को रिव्यू करने की जरूरत है. ठीक है, विद दीज वर्ड्स वी शुड स्टडी दिस कि पढ़ना कैसे चाहिए. दैट इज मोर इम्पॉर्टेंट कि आपको प्रीलिम्स के लिए एकदम अलग तरीका होगा पढ़ने के लिए. जब मेंस के लिए पढ़ाई करेंगे तो दैट विल बी डिफरेंट, एंटायरली डिफरेंट अप्रोच. वहाँ पर प्रेजेंटेशन मैटर करेगी, वहाँ पर आपकी राइटिंग स्किल्स मैटर करेंगी जो कि यहाँ पर मैटर नहीं करती हैं. यहाँ पर एग्जॉस्टिव स्टडी चाहिए आपकी प्रीलिम्स के लिए, वहाँ पर एकदम फोकस स्टडी चाहिए टॉपिक्स पर चाहिए. वहाँ पर आपको प्रीलिम्स का मतलब एंटायर डिफरेंट अप्रोच अडॉप्ट करनी पड़ती है. तो जनरलाइज अगर अप्रोच से अगर पढ़ रहे हैं आप, तो आपको उसमें यू नीड टू इम्प्रूव योर स्ट्रेटजी फॉर दैट. एंड मैं कोशिश करूँगा कि इन वीडियोज़ में आपको वो स्ट्रेटजी समझा पाऊँ, कि आपको वो तरीका समझा पाऊँ कि किस तरीके से हम लोगों ने पढ़ना चाहिए. तो विदाउट वेस्टिंग टाइम लेट्स मूव टू द BEREC लैंग्वेज ऑफ द सेक्शन 4 ऑफ द स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट. And again, this topic is very important to you. Now, I take you to the slides now. You see the slide and you are advised to highlight your BEREC. Apne BEREC to highlight kijiye usi tarike se jaise maine aapko bataya hai. Itna karne ke baad mein isse beyond aapko kuch bhi nahi karna hai, and I am sure you will solve the question on this topic. Now, come to the section 4. Please see this. This is the section 4. What is this? Section 4. Specific relief can be granted only for the purpose of enforcing individual civil rights. So please, I suggest you mark these words, individual civil rights. And yahan pe dekhna, this is what? Individual civil rights. Specific relief can be granted only for the enforcing individual civil rights. Shabd kya kya hai, please dekhiye. This is civil right and this is individual. It means what? This is individual civil right. This is not the public civil right. You will have to distinguish it. This is what I'm saying. Individual focus it. Individual civil right ko enforce kar sakte hain, and not the public civil rights. And again, and not for the enforcing penal laws. Not for mere purpose of enforcing a penal laws. तो क्या करें, क्या बात आई मेनली, वॉट यू कैन इंडिविजुअल सिविल राइट्स कैन बी एनफोर्स्ड, पीनल लॉज कैन नॉट बी एनफोर्स्ड, एंड नॉट पब्लिक सिविल राइट्स. तो दिस इज ऑल अबाउट सेक्शन 4. तो सेक्शन 4 में आपने यही बात याद रखनी है. यहां से क्वेश्चन आएगा, ये क्वेश्चन कैसे कैसे आए देख लीजिए आप. ये विच सेक्शन ऑफ SRA प्रोवाइड्स दैट स्पेसिफिक रिलीफ to be granted only for the enforcing civil rights and not for enforcing penal rights. Direct question puch hai, dekhiye, and this is only section 4. They have given you the BEREC language, and you are supposed to identify which section is this. This is section 4. Aage aate hain isi tarike se. Find out the correct statement. Specific relief can be granted for enforcing individual. देखिए highlight करना पड़ेगा आपको individual civil rights, correct मिल गया, and not for enforcing a penal rights. Direct language, जो इस BEREC language है वहां से question आ रहा है. For enforcing penal laws, this is wrong. इतना ही बहुत है पढ़ के. Only for enforcing penal laws, this is wrong. For enforcing civil rights and penal law, this is wrong. तो answer is what? A in this case. Next question देख लेते हैं. Specific relief under a specific relief act can be granted for enforcing
ओनली इंडिविजुअल सिविल राइट्स। अब यहां पर देखिए क्या है, इंडिविजुअल एंड पब्लिक सिविल राइट्स, जो मैं आपसे कह रहा था कि अगर आप यहां पर कंफ्यूज हो सकते हैं, अगर आपने वर्ड इंडिविजुअल पर ध्यान नहीं दिया तो यू मे बी कंफ्यूज इंडिविजुअल एंड पब्लिक सिविल राइट्स। तो डोंट गेट कंफ्यूज, दिस इज ओनली व्हाट इंडिविजुअल सिविल राइट्स। फाइन, तो दिस इज द आंसर इन दिस केस। अगेन, स्पेसिफिक लीव कैन बी ग्रांटेड टू व्हाट, फॉर एनफोर्सिंग इंडिविजुअल सिविल राइट्स। एंड अगेन, स्पेसिफिक लीव इज ग्रांटेड फॉर एनफोर्सिंग इंडिविजुअल सिविल राइट्स। अगेन, सभी क्वेश्चन आप देखना, ऑल क्वेश्चंस आर ऑन दिस पॉइंट। तो देखिए, ये आपको समझ में आया होगा, दिस इज व्हाट सेक्शन 4 स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट। तो आपको आई होप की बात समझ में आई होगी। तो इफ यू फाउंड द वीडियो यूजफुल फॉर यू, प्लीज गिव योर कमेंट्स एंड सजेस्ट फॉर फर्दर वीडियोस। एंड इफ यू हैव नॉट सब्सक्राइब टू आवर चैनल, तो प्लीज सब्सक्राइब टू आवर चैनल एंड प्रेस द बेल बटन फॉर नोटिफिकेशन ऑफ अपकमिंग वीडियोस। एंड फॉर यू कैन ऑल्सो विजिट आवर वेबसाइट vidhijosa.com फॉर, एंड यू कैन सी देयर द डिटेल्स ऑफ माइक्रो कोर्सेज सुटेबल टू फॉर। What? आपने क्या नोटिस किया इस बारे में? देखिए, इसमें आपने नोटिस किया कि एक सेक्शन को कितनी बारीकी से पढ़ा जा सकता है, कितने डिटेल में फोकस होकर पढ़ाया जा सकता है, कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, और विधि जुडिशियल अकेडमी में हम आपके साथ यही करते हैं। ठीक है, आई होप यू एंजॉयड द वीडियो। थैंक यू वेरी मच।